नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि लेज़र प्रिंटर से अगर कोई आवाज़ आपको मिल रहा है तो इसका सॉल्यूशन आपको कैसे पाना है। हालांकि दोस्तों इस प्रिंटर में प्रिंटिंग का कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इससे जो आवाज़ हम लोगों को मिल रहा है इसका सॉल्यूशन हम लोगों को करना है। तो दोस्तों आपके पास भी अगर कोई भी लेज़र प्रिंटर हो जिसका प्रिंटिंग का कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उस प्रिंटर से बहुत ज़्यादा आवाज़ आपको मिल रहा है, तो आप कैसे इस प्रिंटर का सॉल्यूशन आप कर सकते हैं, वही हम इस वीडियो में आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों मैंने 2-3 दिन पहले एक शॉर्ट वीडियो के माध्यम से आप लोगों को इन्वाइट किया था और प्रॉब्लम भी दिखाया था कि आपके प्रिंटर में अगर बहुत ज़्यादा आवाज़ आपको मिल रहा है तो आप कैसे सॉल्यूशन करेंगे, उसके लिए एक वीडियो हम ज़रूर बनाएंगे। तो आज इस वीडियो में आपको लाइव प्रूफ करके दिखाएंगे कि कैसे आपको इस प्रिंटर का सॉल्यूशन करना है। तो जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे एक प्रिंटर रखा हुआ है जिसका मॉडल है HP P1108। तो मैंने इस प्रिंटर का डिसअसेंबल करके रखा हुआ है क्योंकि ज़्यादा वीडियो लंबा ना हो। तो दोस्तों आपको भी अगर जानना है कि कैसे प्रिंटर का डिसअसेंबल किया जाता है तो मैंने ऑलरेडी बहुत सारा वीडियो बना के रखा हुआ है। आप जाके मेरे प्रिंटर प्लेलिस्ट को चेक कीजिए, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। तरह तरह का प्रिंटर का मॉडल है वहाँ पे जिसका मैंने डिसअसेंबल करके आप लोगों को दिखाया है। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपको पहले दिखा रहे थे इसका एक्चुअल प्रॉब्लम क्या है। तो मैं यहाँ पे ऑन कर लेता हूँ। तो आप सुन सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे बहुत ज़्यादा आवाज़ हम लोग को मिल रहा है। तो जैसे कि दोस्तों आप सुन पा रहे हो कि यहाँ से जो आवाज़ हम लोगों को मिल रहा है तो उसका ही सॉल्यूशन हम लोगों को करना है। तो मेरे नॉलेज के हिसाब से इसका जो फ्यूज़र यूनिट है दोस्तों, इसका जो फ्यूज़र यूनिट है, इस यूनिट से ही मतलब आवाज़ हम लोगों को मिल रहा है। तो फ्यूज़र यूनिट में कोई अगर दिक्कत आ जाता है तो मैंने बहुत सारा वीडियो में आप लोगों को दिखाया है कि इसमें जो टेफ्लॉन होता है, इसमें जो प्रेशर रोलर होता है, उसमें ही ज़्यादातर खराबी हम लोगों को मिलता है। तो उसको हम चेक करेंगे और वहाँ पे अगर कोई भी पार्ट्स ख़राब हो चुका है तो उसको हम चेंज करेंगे। तो दोस्तों मेरे नॉलेज के हिसाब से अगर मतलब प्रेशर रोलर और टेफ्लॉन ख़राब हो जाता है तो उस सिचुएशन में आपको जो प्रिंटिंग मिलता है वो प्रिंटिंग बैड प्रिंटिंग आप लोगों को मिलता है। लेकिन इस सिचुएशन में बैड प्रिंटिंग हम लोगों को नहीं मिल रहा है, फर्स्ट क्लास प्रिंटिंग हम लोगों को मिल रहा है, लेकिन यहाँ से आवाज़ हम लोगों को मिल रहा है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपसे निवेदन है, आप अगर चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और साइड में जो बेल आइकन दिख रहा है उसको दबा के ऑल पे क्लिक कर देना ताकि मेरा हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और दोस्तों आप अगर मेरे चैनल पे नए हो तो जरूर प्लेलिस्ट चेक कीजिए, वहाँ पे आपको बहुत सारा वीडियो मिल जाएगा। कोई ना कोई वीडियो दोस्तों आपके काम का आ ही जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम क्या करते हैं, इसको ऑफ कर लेते हैं और हम डायरेक्टली इस फ्यूज़र सेक्शन को हम खोलेंगे और यहाँ पे देखेंगे। तो मैं थोड़ा सा कैमरा को एडजस्ट कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से दिख सके। तो दोस्तों पहले कार्ट्रिज खोलने के लिए आपका जो टॉप कवर है, टॉप कवर का देखिए मैंने खोल लिया है और यहाँ पे आपको कार्ट्रिज का जो लॉक है यहाँ पे रहता है, उसको आपको ऊपर लाके तभी जाके आपका जो कार्ट्रिज है वो खोल पाएंगे आप, नहीं तो दोस्तों कार्ट्रिज टूट जाने की आशंका यहाँ पे आ जाता है। तो आपको इसको उठा लेना है। देखिए कार्ट्रिज अनलॉक मैंने कर दिया है। अभी कार्ट्रिज को धीरे धीरे हम निकाल देंगे। तो इसको साइड में रखेंगे और दोस्तों आपको पीछे जाना है। थोड़ा सा कैमरा को एडजस्ट कर लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे जो USB बोर्ड आपको दिख रहा है, इस सेक्शन को खोलना है और जितना सारा वायर वगैरह है यहाँ पे इसको खोल के ही आपको
फ्यूज़र सेक्शन को मतलब अनलॉक करना है। तो चलिए यहाँ पे खोल लेते हैं फटाफट। तो जैसे कि दोस्तों आप लोगों को पता है, मैं कोई भी वीडियो में कार्ड वगैरह नहीं करता हूँ, इसलिए वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाता है। लेकिन आप लोगों को प्रैक्टिकली देखने को मिलता है कि कैसे आपको खोलना है। कोई भी एडिटिंग वगैरह हम करते नहीं है वीडियो में, उतना ज़्यादा टाइम होता नहीं है मेरे पास। तो जो एक्चुअल है दोस्तों, मतलब यहाँ पे रिपेयरिंग भी हो जाता है और वीडियो भी बन जाता है, जिससे आप लोगों को फ़ायदा मिलता है। तो जो यूएसबी कार्ड है वो मैंने निकाल दिया। अभी देखिए यहाँ पे जितना सारा वायर वगैरह है आपको खोलना है। तो बहुत ही सिंपल है, यहाँ पे आप खोल दीजिए एक एक करके। देखिए मैंने खोल दिया। अभी इस वायर को हम यहाँ से निकाल देंगे। और यहाँ पे जो आर्थिंग है दोस्तों, आर्थिंग का जो केबल है उसको हमको यहाँ से निकालना है। तो देखिए वायर निकल चुका है, यहाँ से हम निकाल देंगे। और इसको भी निकाल देंगे। तो देखिए अभी वायर वगैरह जितना था मैंने खोल दिया। अभी यहाँ पे एक स्क्रू आपको मिलेगा, और यहाँ पे एक स्क्रू मिलेगा, और यहाँ पे नीचे एक स्क्रू मिलेगा। ये 3 स्क्रू को आपको खोल लेना है। तो फ्यूज़र सेक्शन दोस्तों आपके हाथ में आ जाएगा। तो मेरे हिसाब से दोस्तों मतलब फ्यूज़र सेक्शन में प्रेशर वाला टेफ्लॉन फटा हुआ नहीं है, क्योंकि फटा हुआ अगर होता तो आपका जो प्रिंटिंग है वो अच्छा आपको नहीं मिलता। तो उसमें हमको लगता है कि थोड़ा सा चेक करना है और ग्रीस वगैरह डालना है, तो आई थिंक इसका जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए देख लेते। तो देखिए यहाँ पे मैंने फ्यूज़र सेक्शन ऑलमोस्ट निकाल दिया मैंने। तो प्रिंटर को साइड में रखेंगे और फ्यूज़र सेक्शन को खोलेंगे। तो जैसे कि दोस्तों मैंने आप लोगों को बोला है कि देखिए यहाँ पे टेफ्लॉन भी ठीक ठाक है और इसका जो प्रेशर रोलर है वो भी ठीक ठाक है। तो इसको हम लोगों को खोलना पड़ेगा, उसके बाद ही जाके पता चलेगा। मतलब ग्रीस वगैरह का लगाना है तो इसको खोलना पड़ेगा। तो इसको खोलने के लिए आपको यहाँ पे जो स्प्रिंग है, स्प्रिंग को धीरे से आप अनलॉक कीजिए तो हो जाएगा।
और दोस्तों यहाँ पे जो फ्यूज़र है, फ्यूज़र को खोलने के लिए आपको पीछे जाना पड़ेगा। यहाँ पे जो वायर लगा हुआ है इसको आप खोल लीजिए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे फ्यूज़र आपके हाथ में आ चुका है। तो पहले हम चेक करेंगे प्रेशर रोलर को, उसके बाद जाके फ्यूज़र को देखेंगे। तो प्रेशर रोलर जैसे कि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे कहीं भी फटा हुआ नहीं है, तो ठीक ठाक ही है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इससे आवाज़ आ रहा है, तो इसके लिए हम लोगों को चेक करना पड़ेगा। जो टेफ्लॉन है, टेफ्लॉन को चेक करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप टेफ्लॉन का जो है यहाँ पे खोल लीजिए और सिंपली टेफ्लॉन को खोल के, टेफ्लॉन देखिए फटा हुआ नहीं है, तो सिंपली टेफ्लॉन को खोल के यहाँ पे हम क्या करेंगे, ग्रीस लगा देंगे। तो ग्रीस आपको मतलब देखिए यहाँ पे टेफ्लॉन ग्रीस, मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। टेफ्लॉन ग्रीस देखिए यहाँ पे आपको मार्केट में मिल जाएगा, आप ले लीजिएगा। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, ग्रीस लगा देंगे और वापस से टेफ्लॉन को लगा देंगे। और अच्छे तरीके से घुमा देंगे ताकि ठीक ठाक हो। और इसका जो लॉक है यहाँ पे हम लगा देंगे। तो चलिए अभी यहाँ पे बिठा देते टेफ्लॉन को और वापस से इस वायर को हम कनेक्ट कर लेते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो दोस्तों, बहुत ही इजी है, देखिए बहुत ही इजी है। मैंने यहाँ पे टेफ्लॉन को लगा दिया है। अभी इसका जो लॉक है इसको भी हम यहाँ पे लगा देंगे।
देखिए एक तरफ हो चुका है, अभी दूसरी तरफ भी हम इस लॉक को तो देखिए यहाँ पे हो चुका है। अभी इसका जो कवर है, कवर को यहाँ पे सेट कर देंगे। आई थिंक इसका जो प्रॉब्लम था दोस्तों, मेरे हिसाब से तो सॉल्व हो जाना चाहिए। अगर नहीं होता है तो हम दूसरा ट्रबल शूट करेंगे। तो पहले तो आपको एक एक करके देखना ही पड़ेगा, क्योंकि सस्पेक्टेड जो पोर्शन है उसको आपको चेक करना है, और उसके बाद जाके आपको फिर से लगाना है, प्रिंटर को ऑन करना है और टेस्ट करना है। तभी जाके आपको पता चलेगा कि सॉल्व हुआ कि नहीं। अगर नहीं होता है तो आपको दूसरा सेक्शन देखना पड़ेगा। तो दोस्तों आपको बार बार लगा के चेक करना ही पड़ेगा, मतलब थोड़ा तो मेहनत आपको करना ही पड़ेगा, नहीं तो नहीं होगा। तो देखिए हम अभी क्या करेंगे, अभी इसको यहाँ पे बिठा देंगे। दोस्तों वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि स्किप करने से आपको पता चलेगा नहीं कि कैसे आपको इंस्टॉल करना है, कैसे आपको प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढना है। तो थोड़ा सा आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, मतलब 10-15 मिनट का वीडियो होगा ज़्यादातर। तो 10-15 मिनट आप अगर ध्यान से देख लोगे तो आपको दिक्कत आएगा नहीं। तो अभी हम क्या करेंगे, इस कवर को यहाँ पे सेट कर देंगे। और जितना सारा वायर है यहाँ पे हम लगा देंगे। और दोस्तों वायरिंग भी आपको सही तरीके से करना है, नहीं तो आपका जो मतलब इसका कवर है वो ठीक ठाक से लगेगा नहीं, और उसके वजह से आपका प्रिंटिंग एरर भी आपको दे सकता है। तो आपको ध्यान में रखना है कि वायर वगैरह आपको ठीक ठाक से यहाँ पे सेट करना है।
और यहाँ पे हम अर्थिंग भी लगा देंगे। देखिए यहाँ पे हो चुका है। अभी इसका जितना सारा केबल है वो हम यहाँ पे जोड़ देंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे जितना सारा केबल लगा हुआ है तो इसको आप दूसरी जगह लगा नहीं सकते, क्योंकि उसी हिसाब से मतलब बनाया गया है। तो बहुत ही ईजी है, आप देख देख के लगा दीजिएगा, कोई दिक्कत होगा नहीं। अगर कोई भी दिक्कत आए दोस्तों तो कमेंट सेक्शन में डालिए क्या प्रॉब्लम आ रहा है, मैं पूरी कोशिश करूँगा आप लोगों का हेल्प करने का। देखिए, जिसको जहाँ पे लगना है वहाँ पे ही लगेगा, दूसरी जगह आप लगा नहीं सकते। तो उसी हिसाब से मतलब यहाँ पे कोई मतलब भूल होने की कोई आशंका आपको नहीं है, कोई गुंजाइश भी नहीं है। तो देखिए, मैंने यहाँ पे जितना सारा वायर वगैरह था वहाँ पे सेट कर दिया। अभी हम क्या करेंगे, यूएसबी कार्ड को यहाँ पे लगा देंगे। और दोस्तों अभी हम क्या करेंगे, चेक करेंगे। तो आई होप यहाँ पे सॉल्व हो गया होगा। अगर नहीं होता है दोस्तों तो हम दूसरे पार्ट में आपको इसका सॉल्यूशन दिखाएंगे, क्योंकि इस वीडियो में हो नहीं पाएगा, क्योंकि लगभग 25 मिनट्स हो चुका है। तो मैंने केबल कनेक्ट कर दिया। तो चलिए अभी कार्ट्रिज को लगा के देखते हैं। जो लॉक करना है आपको, कवर को देना है और यहाँ पे हम इसको लगा देंगे, नहीं तो प्रिंटर ऑन नहीं होगा। और तो चलिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे रेडी कर दिया है। अभी चलिए देख लेते हैं कि इसका सॉल्यूशन हुआ कि नहीं। तो अगर होता है तो ठीक है, अगर नहीं होता है तो दूसरा सॉल्यूशन हम ढूंढने की कोशिश करेंगे। तो चलिए इसको ऑन करते हैं। तो थोड़ा सा मतलब जो आवाज़ है दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा रिड्यूस हुआ है। तो जितना सारा ग्रीस हमने डाला है तो ग्रीस धीरे धीरे करके यहाँ पे फैलेगा और इसका जो आवाज़ है दोस्तों डेफिनेटली 100% आपका सॉल्व हो जाएगा। मतलब आवाज़ का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों ऐसे ही आप कीजिएगा। कोई भी दिक्कत आए तो कमेंट सेक्शन में डालिए कि क्या प्रॉब्लम आ रहा है, मैं पूरी कोशिश करूँगा आप लोगों का हेल्प करने का। और दोस्तों आपका अगर सॉल्यूशन होता नहीं है तो इस सेक्शन को आपको थोड़ा सा झाड़ फूँच करके आपको देखना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे मतलब डस्ट
जम जाने से आपका इसके रिगार्डिंग जो साउंड आ रहा है वो कभी कभी आता है। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो ज़रूर एक लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना, और चैनल पे अगर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, और साइड में जो बेल आइकन है उसको दबा के ऑल पे क्लिक कर देना, क्योंकि इस तरह का टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियो मैं लाता रहता हूँ तो आपको समय पे नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।